जैसा कि यहाँ दिख रहा है कि सर्किट नंबर 6L1 सर्किट नंबर 6L1 वाई-फाई सर्किट नंबर 6L1 वाई-फाई को मैंने शॉर्ट कर दिया बॉडी अर्थ से। इससे हमारा इस अर्थ की कंटिन्यूटी भी अंदर वाली स्ट्रिप से हो जाएगी। ठीक है, हम लोग सर्किट के अर्थ पे जाके अब कंटिन्यूटी चेक करेंगे, क्योंकि हम लोगों ने अर्थ और फेस को तो शॉर्ट कर दिया है। तो इसी सर्किट के फेरूल पे हम लोग जाके चेक करेंगे कि हमारी कंटिन्यूटी आ रही है कि नहीं। 9 सर आया नहीं। ये सर्किट है हमारा। अब इस सर्किट पे पहले सबसे पहले फेरूल चेक करते हैं। हमें फेरूल कहाँ लगा, ये लगा, जो कि अब हमारा 6L1 वाई-फाई। ठीक है, 6L1 वाई-फाई हम ऐसे पढ़ेंगे 6L1 वाई-फाई। ठीक, तो हमारा सर्किट यहाँ पे आया है और हमारे सारे जो फेज़ है वो शॉर्ट है। शॉर्ट लिंक आपको दिख रही होगी अंदर कॉपर की। ठीक है, ये शॉर्ट लिंक पड़ी हुई है। ठीक, तो शॉर्ट लिंक ये है पड़ी हुई है। ठीक है, अब हम लोग क्या करेंगे, बॉडी पे, बॉडी हमारा शॉर्ट है, बॉडी हमारा प्रॉपर शॉर्ट किया गया है। ठीक, और आपस में पहले हम लोग ज़ीरो पहले चेक कर लेते हैं, तो उसकी साउंड आ रही होगी। ठीक, इसकी साउंड आ रही है। ठीक, अब हम लोग साउंड के साथ रीडिंग भी देख सकते हैं। ये भी उन्होंने यहाँ टेस्ट कर लिया, 0 आ रहा है। अब हम लोग इसके फेज़ के साथ, ये हो गया आपका अर्थ, और हमारा जो फेज़ आया है ये जहाँ कनेक्ट है, इस पर चेक करते हैं। ये हमारा 0.4 बता रहा है, यानी ये ठीक बता रहा है। कंटिन्यूटी का बीप का साउंड भी आ रहा है। ठीक है, आप चेक कर सकते हैं। ठीक, अब हम लोग क्या करेंगे, ये तो स्विच का इनपुट है, लिंक है, हम आउटपुट लगाएंगे। तो आउटपुट अभी नहीं बता रहा है क्योंकि स्विच हमारा बंद है। तो हम लोग क्या करेंगे, मैं इस मल्टीमीटर को, प्रोब को यहाँ फंसा दे रहा हूँ इस तरीके से। हम लोग अब स्विच को चालू करेंगे। ठीक है, स्विच को चालू करेंगे। ये स्विच है, स्विच को चालू करेंगे। जैसे स्विच को चालू किया मैंने, तो हमारा कंटिन्यूटी की रीडिंग आ रही है, रीडिंग आ रही है। ठीक, हम उसको बंद करेंगे। ठीक है, तो हमारा ये बंद हो गया, हमारा स्विच के आउटपुट पे कनेक्ट है। ठीक, तो इससे हमारा ये भी चेक हो जा रहा है कि हमारा ये वाला स्विच है, कि ये वाला स्विच हमारा, देख रहे हैं, ऐसे बंद किया तुरंत चला गया, ऑन किया तुरंत कंटिन्यूटी बता रहा है। तो इससे चेक हो जा रहा है कि फेज़ हमारा सही, स्विच हमारा सही फेज़ में लगा हुआ है, यानी लाइव में लगा हुआ है। ओके, थैंक यू। चलो बंद कर देते हैं। ठीक।